हेलो दोस्त। भारत में कितने आरआरबी है? तो मुझे पता है 20। फिर लोग कहेंगे एक आरआरबी को भूल गए, तो मैं भी कहूँगा एक आरआरबी को भूल गए। कौन सी आरआरबी को? कैंडिडेट ग्रुप है। जो पूछते हैं लोग एग्ज़ाम कब होगा, डिटेल कब होगा, लेकिन आरआरबी का आंसर किया गया कोई क्वेश्चन नहीं है, ना क्वेश्चन पेपर है, ना लोगों का रिस्पांस है कि गुवाहाटी भी है जिसकी एग्ज़ाम प्रोसेस हो रही है, साथ में ही उसको बंटवारा करके पाकिस्तान में नहीं दे दिया है। यानी हमारा 21वां आरआरबी भी है जिसकी प्रोसेस चल रही है, लेकिन एक भी चीज़ इस पे वेबसाइट पे या टेलीग्राम पे या किसी भी माध्यम से लोगों का कमेंट नहीं आया है। तो चलिए हम इस वीडियो में बात करेंगे अपने तरफ से क्वेश्चन। चलिए, लोगों का कैंडिडेट का अपना व्यू है। यहाँ पे आरआरबी गुवाहाटी का आंसर की तो आ गया, लोग अपने अपने प्रश्न देख लिए। एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा टाइपिंग टेस्ट का, तो ये बिना किसी के पूछे हुए वीडियो है, ना किसी से पूछा ना किसी ने बताया, तो इतना ही जा सकता है कट ऑफ। लिंक भी एक्टिव हुआ और आरआरबी भी भूल गया अपने ही आरआरबी को। गुवाहाटी लिंक देना ही भूल गया। नोटिस तो दिया था 17 तारीख को, लेकिन लिंक देना ही भूल गया कि मेरे आरआरबी में ही किसी का आंसर की देखना है। चलिए, जुगाड़ करके कई लोग देखे हैं, हम भी देख लेंगे। और लिंक तो सबका कॉमन ही होता है, सबको पता है। तो कटअप वाला वीडियो यहाँ से हम दिखाएंगे अपने www.railwaylifeLP.com से, यहाँ पे आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले जो मेन मुद्दा है आरआरबी गुवाहाटी का, आरआरबी गुवाहाटी हम यहाँ से खोलेंगे। पहली बार ऐसा महसूस हो रहा है, फीलिंग हो रहा है, जिसमें आप कह सकते हैं कि यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस है 17 तारीख को आपका ग्रुप डी का। यहाँ पे आपका लिंक है ग्रुप डी का, आपका टाइपिंग टेस्ट का ऑब्जेक्शन ट्रैकर का नोटिस है, लेकिन यहाँ पे लिंक अपडेट नहीं किया है, जिससे कि आप अपनी स्कोर देख सके, मैच कर सके और करेक्ट आंसर कह सकते हैं, रिस्पांस की देख सकते हैं। तो चलिए रहने देते हैं, ये आरआरबी का काम है, लेकिन हम तो हैं जुगाड़ू आदमी और हम स्टूडेंट भी जुगाड़ू होते हैं। कुछ दूसरे आरआरबी से देख लीजिए, कोई सी भी आरआरसी में जाइएगा जहाँ पे आपका लिंक मिल जाएगा रीटाइपिंग टेस्ट वाला, उसके लिए। तो यहाँ पे हम भोपाल में दिखा दे रहे हैं, और में कहीं भी देख लीजिएगा जो 19 तारीख के डेट में अपडेट हुआ था, जिसमें बोला गया है आपका किसके लिए टाइपिंग टेस्ट जो 12 अगस्त का कैंसिल हुआ था शिफ्ट 1 का, उसका शेड्यूल 27 का है। इसी में लिंक वो मर्ज है। इसको ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आरआरबी गुवाहाटी का भी एक एग्ज़ाम है जिसको हम लोगों ने भूल दिया है, और आरआरबी गुवाहाटी में नहीं भूल गया है कि इसके लिए क्वेश्चन पेपर का आंसर की ऑब्जेक्शन के लिए लिंक भी देना है। किसके लिए? हालांकि इन्होंने क्वेश्चन पेपर CBT 2 के लिए 3 का भी दे दिया है, तो 3 का भी आपको आंसर तो पता ही चल जाएगा कि कितना हो गया, लेकिन रिजल्ट तो 2 और 5 का ही आएगा अभी। तो उसी का कट ऑफ बात करेंगे, रिजल्ट लेवल 5 और लेवल 2 का ही बात करेंगे। इसी तरह कुछ लोग कहेंगे कि भोपाल पे ही आया है क्या, तो कोई आरआरबी में जाइएगा सब जगह आपको मिल जाएगा, लेकिन छोड़ के जिस आरआरबी का एग्ज़ाम है उसको छोड़ के। तो 20 तारीख में देखिएगा, आपका कंप्यूटर आधारित CBT परीक्षा का पर्ची देखने के लिए है, डाउनलोड कीजिएगा। तो यहाँ पे भी वही मिल जाएगा आपका सारी चीज़ें का। एक तो आपका ग्रुप डी वाला है, 1 मिनट इसको नीचे लिखेंगे। यहाँ पे जो आपका 17 तारीख का आवेदन स्थिति वाला है RRC वाला, उसके बाद NTPC के लिए जो सूचना था उसके लिए, और उसके पहले जो CBT का था यहाँ पे भी लिंक जो पहले वाला होगा वही लिंक में आपको आ जाएगा। 1/ND CBT प्रथम पेज ये है RRC वाला। देखिए लिंक कितना नीचे चला गया, यहाँ पे भी बहुत नीचे चला गया। इसमें 2 और 5 पद के लिए गुवाहाटी के लिए ई-कॉल लेटर डाउनलोड करेंगे तो यहीं पे आपका क्वेश्चन पेपर भी देखने के लिए मिल जाएगा। यानी लिंक कॉमन होता है, उसी लिंक को आरआरबी लास्ट तक धोता है, जिसमें टाइपिंग टेस्ट भी मिल जाएगा। हालांकि ये किसके लिए था, CBT 2 के लिए था, तो वही से आपको देखा जाएगा सारा। तो यहाँ से आप देख लीजिएगा, आपके क्वेश्चन पेपर आ जाएंगे। तो मैं इसको बंद करता हूँ, हम आते हैं अपनी असली मुद्दे पे, आरआरबी गुवाहाटी का। आरआरबी गुवाहाटी के लिए हमने टाइपिंग रेलवे लाइव चैनल पे आपको वेबसाइट पे कह सकते हैं, यहाँ पे वेबसाइट पे हमने आपके लिए एक पोस्ट बनाया था जिसमें कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग के लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इसमें शेयर किया था, जिसको डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा लिंक। इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। पहला इन्फॉर्मेशन था कि कितने कैंडिडेट यहाँ पे हैं हर आरआरबी के लेवल में टाइपिंग टेस्ट के लिए, और कितने साइको टेस्ट के लिए है, और टाइपिंग और साइको टेस्ट को डुप्लीकेट कितने कैंडिडेट हैं। यानी मान लीजिए एग्जांपल के लिए अहमदाबाद बोलूँ तो 2394 में 2190 कैंडिडेट
1190 कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट हैं, उसमें से 887 कैंडिडेट लेवल 5 और टाइपिंग टेस्ट दोनों में है। उसी साइको टेस्ट और लेवल 5 में ये डुप्लीकेट कैंडिडेट है। उसी तरह 2400 इतने में से 1100 इतने कैंडिडेट किसके लिए गए हैं, टाइपिंग टेस्ट के लिए लेवल 2 में नाम है, उसमें से भी 241 कैंडिडेट है। यानी अगर सीधी सीधी बात करेंगे केवल अहमदाबाद का, ऐसे ही बाकी सभी आरआरसी में देख लेंगे, 2384 में से अगर इसको जोड़ दिया जाए तो ये हो जाता है करीब 1100 प्लस कुछ कैंडिडेट, प्लस में 1100 कैंडिडेट 2300 में से डुप्लीकेट है, जो टाइपिंग टेस्ट भी दे रहे हैं और आपके साइको टेस्ट भी दे रहे हैं। यानी ऐसे ही सभी आरआरसी का मैंने डिटेल निकाल रखा था, ये देख लीजिएगा। बाकी आरआरसी वाले, आरआरबी वाले और रिजल्ट के बारे में बात करेंगे अभी थोड़ा नीचे वीडियो के बाद। उसके बाद मैंने बताया था कि एक जोन में क्या टाइपिंग टेस्ट का कितना रेशियो में कैंडिडेट है। जहाँ पे नॉन टाइपिंग पोस्ट ज़्यादा है वहाँ पे रेशियो ज़्यादा है, और जहाँ पे नॉन टाइपिंग टेस्ट वाला पोस्ट कम है वहाँ पे रेशियो कम है। और रेशियो कैसा है तो देखिए, रेशियो 8.21 से लेके टोटल कई रेशियो कई जगह तक 14, 15, 16, 18 और आरआरबी त्रिवेंद्रम में तो 13 रेशियो बहुत कम है टाइपिंग टेस्ट का। लेकिन यहाँ पे रेशियो अगर कैंडिडेट का देखें तो 19.73 है। यानी टाइपिंग टेस्ट के साथ साथ नॉन टाइपिंग टेस्ट का भी कंसीडर करके इसमें लिया था, जिसके कारण से देखिए सिकंदराबाद लेवल 5 में 14 के कैंडिडेट गुना में है। जहाँ टाइपिंग टेस्ट की पोस्टेज कम है वहाँ पे आपको ज़्यादा दिखेगा। जैसे मुंबई में देखिए टाइपिंग टेस्ट की 1264 पोस्ट है, तो यहाँ पे देखिए 8.87 है। लेकिन अगर जैसे जैसे कम होते जा रहा है यहाँ पे बढ़ते जा रहा है, और ये बढ़ इसलिए रहा है किसके रेशियो में, नॉन टाइपिंग टेस्टों का। ये भी एक डिटेल मैंने बनाया था। उसके बाद और डिटेल है जो कटअप का बारे में है, तो हम इसी की अभी बात कर रहे थे। बाकी आरआरबी का जो कटअप है वो एक्चुअल कटअप है, ध्यान दीजिएगा, ये एक्चुअल कटअप गया है। इसी के आधार पे हमने बनाया है आरआरबी अहमदाबाद, यहाँ का, गुवाहाटी का, और कुछ एक दो लोगों का फीडबैक भी आया है। कुछ लोग कह रहे थे कि पेपर इस बार आरआरबी ग्रुप डी में नहीं छोड़ा तो आरआरबी गुवाहाटी CBT 2 में क्यों छोड़ेगा। यानी CBT 2 की लेवल बाकी आरआरबी जैसा ही रहा है, इसलिए यहाँ पे भी ज़्यादा चेंज नहीं होने वाला है। तो टाइपिंग टेस्ट का एक्सपेक्टेड कटअप पे बात करेंगे तो बाकी आरआरबी का हमने लेवल 5, लेवल 2 सबका अलग अलग ऑफिशियल डाल दिया है। अब यहाँ पे गुवाहाटी की जो बात करेंगे ये एक्सपेक्टेड की बात करेंगे। एक्सपेक्टेड क्या हो सकता है तो लेवल 5 में जो कटअप होगा, और देखिएगा ध्यान दीजिएगा, इन दोनों में से किसी एक में नाम रहेगा आपका, एक ही में रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा, ना कि दोनों में रहेगा। तो ये ध्यान रखिएगा, एक ही में रहेगा दोनों में से। और उससे पहले एक चीज़ और बता दूं कि गुवाहाटी में लेवल 5 एक मिनट यहाँ मार्कर से ले लूँ, ये लेवल 5 की बात करेंगे तो लेवल 5 में 214 कैंडिडेट हैं को लेना है फाइनल। अगर इसको 8 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये 1712 कैंडिडेट हो जाते हैं। और लेवल 2 में यहाँ पे जो कितने कैंडिडेट लेने हैं तो 241 का, और गुना में 8 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 1928 का, और 1928 और 1700 इतना जोड़ेंगे तो 3640 हो जाता है। और 3640 के प्लस जैसे मैंने आपको बताया था नॉन टाइपिंग वाले जो यहाँ पे पोस्ट होंगे उनको जोड़ देगा, तो एक्चुअल में लगभग 4000 या इससे थोड़ा कम कैंडिडेट को रिजल्ट देगा अभी टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो ये तो आपको डिटेल क्लियर हो गया। अब इस डिटेल के बाद एक्सपेक्टेड कटअप की बात करेंगे तो यूआर देखिए, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे यूआर है, यहाँ पे एससी है, यहाँ पे एसटी कैंडिडेट है, यहाँ पे ओबीसी है, और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस है लास्ट में। सबका एक्सपेक्टेड की बात करेंगे तो लेवल 5 में 74 से 77 तक आ सकता है, आपका हो जाना चाहिए। 60 से 64 है तो आपका एससी में, 53 से 58 है तो एसटी में, ओबीसी में 70 से 74 है तो, और 65 से 68 है तो ईडब्ल्यूएस में। और ये कितने में कटअप है ध्यान दीजिएगा, ये सारा कटअप है 120 में इस बार दिया है, जनरली 100 में दिया है। और जबकि पहला आरआरबी का रिजल्ट आया था वो 100 में दिया हुआ था, जिसके कारण से एक सर्विसमैन का रिजल्ट गलत हुआ, बाद में उसको डिलीट करके फिर दोबारा से रिजल्ट पब्लिश किया गया और बोला गया कि जो नंबर अब है 120 में हो। 100 में क्यों नंबर दिया जाता है, इसका एक मकसद होता है। 100 में देने से क्या हो जाता है, एक रेशियो में इक्वलाइजेशन हो जाता है और परसेंटेज के टर्म में देखने में भी ईजी होता है। और जब CBAT का बारी आएगा तो 100 के टर्म में ही बात होगा, चाहे आपकी एग्जाम 120 हुआ हो। तो ये सब मैटर है। तो हम यहाँ पे जो बात अभी कर रहे हैं, जो आरआरबी ने दिया है वो सारा 120 की बात हो रही है। आपका चंडीगढ़
क्या यहाँ था। उसके बाद नीचे हम देखें थोड़ा सा पेज हट गया है, तो गुवाहाटी की बात करेंगे तो लेवल 2 की बात है। तो यहाँ पे 70 से 75 यूआर के लिए, एसी के लिए 58 से 61, यानी पहले वाला से कम। क्योंकि पहले वाला से कम के मैं कर रहा हूँ कि यहाँ पे 214 पोस्ट है, यहाँ पे 241 पोस्ट है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे लेवल 2 में जनरली जहाँ पोस्ट है वहाँ लेवल 2 का 5 से थोड़ा कम रहा है, और जहाँ पे पोस्ट लेवल 2 का कम है वहाँ थोड़ा ज़्यादा रहा है, ये ध्यान दीजिएगा। दोनों चीज़ है। जैसे मान ली लेवल 5 में यहाँ देखिए 77 है, यहाँ पे ऐसा। अगर आप देखेंगे गोरखपुर में तो लेवल 5 की कम ज़्यादा गया है, उसके नीचे गया है लेवल 2 का, यानी दोनों कंडीशन है। तो ये आप रिवर्स भी हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा। लेवल 5 और 2 में कहीं में एक आपका नाम आ जाए तो मतलब आपका टाइपिंग टेस्ट हो गया। यानी लेवल 2 में 70 से 75 यूआर, एसी के लिए 58 से 61, एसटी के लिए 53 से 56, अगर ओबीसी की बताएंगे तो 68 से 71, और ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे 62 से 65, ये एक्सपेक्टेड हो सकता है। अब ये वेबसाइट पे का लिंक मैं दे दूंगा, यहाँ से आप ये देख लेंगे, ये सारा चीज़ें आप अगर बाकी रीड करना चाहते हैं तो रीड कर लीजिएगा। अब सवाल उठता है कि हमारा साइको टेस्ट का रिजल्ट कब आएगा। देखिए साइको टेस्ट का रिजल्ट बना हुआ है, और जैसा कि लोगों ने कह रहे हैं, मैं भी यहाँ पे आपको बता दूँ, टेलीग्राम पे अभी हमने दिखाया था, तो टेलीग्राम पे तो लोग कह रहे हैं कि भाई कुछ लोगों को ज़्यादा ही जल्दी है, रिजल्ट दे दो साइको का। कल ट्विटर मूवमेंट चलाने की बात हो रही है। तो देखिए मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये कैंडिडेट का अपनी राय है, अपनी राय कहीं भी शांतिपूर्ण से व्यक्त कर सकते हैं, इसके लिए कोई भी स्वतंत्र रहता है। लेकिन आरआरबी को आपकी जल्दी से ज़्यादा आरआरबी को जल्दी है। अब ये हो सकता है कोई कैंडिडेट जो यहाँ पे कर रहा है ट्विटर मूवमेंट होना चाहिए, वो हो सकता है यूट्यूब चैनल वाले हो, या और भी कुछ हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं, स्टूडेंट भी हो सकते हैं। लेकिन मकसद तो यही है कि रिजल्ट जल्दी आए, और ये सब लोग चाहेगा कि रिजल्ट तो पहले जल्दी ही आ जाए। लेकिन इशू ये है कि आरआरबी रिजल्ट जब देता है जब आपकी फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड रिजल्ट देने की तैयारी हो जाए, और वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिजल्ट तब तक नहीं आ सकता जब 27/8/2022 तक जो आपकी टाइपिंग टेस्ट है वो ना हो जाए। बाकी आरआरबी गुवाहाटी को तो बाकी लोग आप भी भूल गए हैं, और आरआरबी ने भी अपना भूल गया है, लिंक देने के लिए ही भूल गया। तो इसको थोड़ा सा आप वेट करेंगे, लेकिन 27 तारीख वाली टाइपिंग टेस्ट हो जाएगी। उसके हमें लगता है 5 से 10 दिनों में आपकी प्रोसेस बहुत फास्ट होने वाली है। फिर भी जिनको ज़रूरत है वो डिमांड तो कर ही सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट और साइको टेस्ट का रिजल्ट, इसमें रिजल्ट ऑलरेडी बना हुआ रहता है, कोई दिक्कत नहीं होता। आपकी एग्ज़ाम से 2 से 3 दिन में रिजल्ट ये बन जाती है। आरडीएसओ पहले ही बोल दिया होगा, बन गया होगा, लोग टेलीफोन रिकॉर्डिंग वगैरह भी बता दिए होंगे। लेकिन आप ध्यान दीजिए, इसको रिजल्ट का कोई मीनिंग नहीं है। आपको ये पता चल जाएगा आप टाइपिंग टेस्ट पास हो गए, आपको साइको टेस्ट पास हो गए, लेकिन आपकी इसके बाद होना क्या है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन, जिसके लिए ही लिस्ट आएगी साथ में। और लिस्ट आएगी तो इसमें जब लिस्ट आएगी तो सभी पोस्ट प्रायोरिटी देखा जाएगा, और वो सब तैयारी कर लेगा। उसके साथ ही 2 दिन, 10 दिन, 8 दिन आगे पीछे आपका टाइपिंग टेस्ट भी साथ में दे दिया जाता है। टाइपिंग टेस्ट का स्कोर कार्ड में ही दिख जाता है कि आपका स्टेटस क्वालिफाई है, नॉट क्वालिफाई है, CBT 1 में क्या है। हाँ, अगर आप डिमांड करते हैं तो रेलवे को तो हमें लगता है कि पहले दे दे साइको टेस्ट, जिससे ये लोगों को पता हो जाए कि मैं तो टाइपिंग टेस्ट पास हूँ, ये लोग कहेगा साइको टेस्ट है। और यूट्यूबर के लिए एक नया काम मिल जाएगा कि टाइपिंग टेस्ट में जो नहीं पास हुए हैं उनका क्या होगा, उनका नन टाइपिंग टेस्टों में क्या सिलेक्शन हो पाएगा। साइको टेस्ट फेल हो गए, उनको नन साइको टेस्ट वाले पोस्ट में मिलेगा जगह, या दोनों में साइको टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट दोनों में फेल हो गया तो बचे हुए पोस्ट में क्या मिलेगा। थैंक यू, धन्यवाद।